आलोचना गोयल खेदड़ से। मेरे 6 महीने से गलों में प्रॉब्लम थी। खांसी इतनी ज्यादा उठती थी, रात दिन मेरे को चैन नहीं ले रही थी। मैंने पहले थोड़ा गांव में इलाज करवाया, फिर बरवाला में करवाया, फिर आधार हॉस्पिटल में चला मेरा 15 दिन। उसके बाद मेरे को गुड़गांव ले गए। गुड़गांव चला मेरा 3 महीने इलाज। 1 महीना तो वहां ही रही, टेस्ट होते रहे और होते, मेरे को कुछ भी आराम नहीं हुआ। जैसे पता नहीं नशे की दवाई दे देते, सारा दिन सोई रहती। खांसी उठती तभी नशे की दवाई दे देते तो सोई रहती। फिर बच्चों ने छुड़वा दी, फिर हमको पता चला वैदा आज दवाई लेते तो मेरे को पता नहीं 25-26 दिन हो गए। मेरे को दूसरे ही दिन आराम होने लगा, खांसी में सांस में वो रंगी दूसरे दिन। तो दवाई तो मेरी चल रही है, 25 दिन हो गए। अरे भी ये बॉडी मसाज है, सिर उधार है और है। ये आज 7 दिन है, मेरा पूरा पूरा आराम है। गले में भी आज कोई सुन रहे तो वही देखिए इसमें वीडियो में हो रही है, पूरा आज ये आवाज से मैं बोल रही बिल्कुल बंद होगी, बिल्कुल। कोई कान लगा के सुनता तो भी नहीं सुन पाता था। और आज ये मत को इनका बहुत बहुत धन्यवाद। भैया ऐसा ही चलते रहे और भगवान इनकी वही पूरी मनोकामना पूरी करे, आने वाले की भी और इनकी भी। जो मरीज आते हैं ये दुख पाकर देखा आज आराम है तो मेरे इतनी मन में शांति है। आए यहीं इलाज करवाए। बड़े बड़े डॉक्टरों में तो यही है, ये कहते ये टेस्ट करवाओ, ये मैंने एक 15,000 का टेस्ट हुआ गुड़गांव पारस हॉस्पिटल में लिया। पारस हॉस्पिटल का मैं देती हूँ, पारस हॉस्पिटल 10,000 का एक टेस्ट हुआ, 7,000 का एक टेस्ट हुआ। और दवाइयां पता नहीं हिलर खींचती थी 3 टाइम। पहले चला 75 के कैप्सूल, फिर वह 50। कोई आराम नहीं हुआ कोई। अब यहाँ से ले रही हूँ, आपके सामने मैं बोल रही हूँ पूरा।